तो गाइस ये देखो, ये टायर ब्लास्ट हो चुका है। ये देखो, अभी हम जो है ये वाला टायर लगाएंगे इस पे और फिर आपको दिखाते हैं कैसा टायर लगता है। ये जैक हमने लगाया हुआ है, ये हमारा बंदा रेडी खड़ा हुआ है। ये देखो गाइस, फन आ गया है। अभी हम इसके नट लूज करेंगे और फिर चैनल को सब्सक्राइब करो। ओके सर, थैंक यू। ये टायर खुल के आ गया है। चलो, जो टायर पंचर चल के आया और उसकी ये हालत हुई है, तो अभी हम इनको नए टायर डाल के और गाड़ी के साथ लगाएंगे। आए हमारे साथ।